ये जो गाड़ी है क्लैम्बर रेनॉल्ट क्विड, इस गाड़ी में इंजन ऑयल, इंजन और गियर का एक प्लास्टिक चैम्बर नीचे है। और इसका एक प्रॉब्लम यह है कि उसको बचाने के लिए नीचे एक इंजन गार्ड लगाना पड़ता है। एक बार लगाया था, पतला वाला था, 1800 रुपया ऐसा कुछ रेट था उसका, जब नया नया गाड़ी लिया था। तो घाटी में चढ़ रहा था, वो टूट के गिर गया, पता नहीं चला। उसके बाद फिर एक मैं 2200 रुपया या 2800 रुपया में थोड़ा सा मोटा थिकनेस का प्लेट का इंजन गार्ड इसमें मैं लगाया, तो आज तक वो चल रहा है। लेकिन इसमें ये प्रॉब्लम है कि अगर बाय मिस्टेक कोई गड्ढा ढुड्ढा वाला रास्ता है और उसमें वो दब गया, तो जैसे ही आप गाड़ी को थोड़ा सा रेस करते हो या गियर डालते हो या टर्निंग करते हो, तो गाड़ी में उसका कारण ये वाइब्रेशन और ठन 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 करके साउंड आता है। फिर से किसी गैरेज में जाके उस प्लेट को, उस पत्ती को थोड़ा सा मोड़ना पड़ता है, तभी जाके ये साउंड से बाहर निकलता है गाड़ी। तो ये कंपनी को रेनॉल्ट क्लैम्बर, ये जो गाड़ी बनाने वाला कंपनी है, अगर उसको समझ में आ जाए तो हम जैसे रेनॉल्ट प्रेमी लोगों को, ये देखिए ये साउंड आ रहा है, तो ज़्यादा फ़ायदामंद रहेगा। और दूसरा ये है कि वो जो इंजन का गियर ऑयल जहाँ रहता है, प्लास्टिक वाला काला वाला चैम्बर, उसको कोई थोड़ा सा हार्ड मेटल में बनाया जाए, क्योंकि दो बार वो टूटा है। और वहाँ कहीं आप पहाड़ पर्वत में गए हो और ऑयल ड्रेन हो जाए, तो फिर इंजन के ऊपर मारा जाएगा। इसलिए बड़ा ज़रूरी है कि उसके ऊपर कुछ टेक्निकल, क्योंकि इतना साइंटिफिक लेवल पे गाड़ी बनाया गया है कि बाहर का अच्छे मैकेनिक आज तक समझ नहीं पाते हैं। मतलब उनको भी 3 बार सोचना समझना पड़ता है। जनरल गाड़ी का तो बनाना हो जाता है, लेकिन इस गाड़ी के लिए देखिए ये जो साउंड आ रहा है जब खींचने के लिए आता है, तो इसलिए ये बड़ा ज़रूरी है कि वो प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए। जो लोग नहीं लगाए हैं, मेट्रो वगैरह में हैं, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन हम लोग जहाँ छोटे छोटे शहर में रहने वाले या ग्रामीण क्षेत्र में गाड़ी चलाने वाले, प्लेन रास्ता होता नहीं है, अबड़ खबड़ रास्ता रहता है, मिट्टी वाला रास्ता रहता है। आप समझ लो कि हम लोगों का गाड़ी ऑफ रोडिंग जैसे ही कंडीशन पे चलता है, तो फिर ये प्रॉब्लम देता है। अदरवाइज गाड़ी 100% गुड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम आई लव यू दिस गाड़ी। और कहीं भी कोई धोखा आज तक दिया नहीं। इतना सारा टूर एंड ट्रैवल्स करने के, इतना सारा घूमने के बावजूद भी हमारे लिए बहुत मस्त है, बहुत बढ़िया है, सॉलिड है, गुड है, बेस्ट है, बम है, उसका कोई चिंता नहीं है। लेकिन यही है, थोड़ा सा ये प्रॉब्लम रहता है। ये कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, मैं भी जानता हूँ। दिस इज़ वेरी सिंपल प्रॉब्लम। कोई इंजन का या अंदर का कोई नहीं है, वो टीन का किट है, वो साउंड कर लेता है। और ऐसा भी नहीं कि हमेशा करता है। देखिए बढ़िया चल रहा है, बाई चांस किसी समय थोड़ा सा कहीं लग गया तो। और जो लोग नहीं लगाए हैं उसको, तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग थोड़ा ज़्यादा गाड़ी का ख्याल रखने वाला होता है, हम लोग गाड़ी को बहुत प्यार करने वाले होते हैं। कहीं कुछ हुआ तो थोड़ा सा उसको ठीक ठाक फटाफट कर लेते हैं। तो मेरा गाड़ी को तो 3,20,000 तक आदमी लोग सेकंड हैंड 9 साल के बाद भी लेने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। तो कहने का तात्पर्य ये है कि ये मैसेज अगर बाई चांस किसी ना किसी दिन, देखिए ये वाला जो साउंड है, ये बाहर का गार्ड का साउंड है। मैं इसको बार बार सुना इसलिए रहा हूँ, ये कंपनी दिया नहीं है। हम लोग बाहर से मतलब आपके शोरूम वाला सर्विसिंग सेंटर से ही फिटिंग किए हैं। लेकिन ये उसका सॉल्यूशन नहीं है।
ये समझ जाना चाहिए कि इस गाड़ी का वो सोल्यूशन नहीं है, बल्कि कुछ और सोल्यूशन है जिसको करेक्शन एंड इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट वाले इसको सोचना चाहिए, पर्टिकुलरली कंपनी के लिए। बाकी गाड़ी तो मस्त है।